بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم مقصد زندگی اللہ کی بندگی اور مقصد حیات اللہ تعالیٰ کی یاد. نہ ہم اپنی مرضی سے دنیا میں آئے اور نہ اپنی مرضی سے دنیا سے جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا تو آ گئے اور اللہ تعالیٰ حکم فرمائیں گے تو چلے جائیں گے. نہ آنے میں ہماری مرضی کا کوئی دخل نہ جانے میں ہماری مرضی کا کوئی دخل. عقل مندی کا تقاضا یہ ہے بیچ کی جو زندگی ہے وہ بھی اللہ کی مرضی کے مطابق گزاریں. اس وقت جس اسٹیج پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, جس ادارے کی ماتحتی میں یہ اس وقت تقریب وجود میں آ رہی ہے, یہ ادارہ دو تعلیموں کا اس وقت سنگم اور منظر پیش کر رہا ہے, ایک عصری تعلیم اور دوسری دینی تعلیم. عصری تعلیم اس کو کہتے ہیں جو زمین کے اوپر آسمان کی چھت کے نیچے اور انسان کے جسم کو راحت دینے کے کام آتی ہے, جس کو کالج اور یونیورسٹیوں میں پڑھایا جاتا ہے. اس تعلیم کا مقصد صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ مٹی کے اس جسم کو کس طرح سے راحت پہنچے. اگر کوئی آدمی انجینئر بن رہا ہے, سول انجینئر بن رہا ہے, تو راحت والا مکان کیسے بنایا جائے, راحت والے مکان کا نقشہ کس طرح سے ڈرائنگ کیا جاتا ہے, اس کا مقصد یہ ہوتا ہے. مضبوط مکان کس طرح سے بنایا جائے جس سے انسان کے جسم کو راحت پہنچے اور اس میں پیڑھیاں جنم لیں. اگر کوئی آدمی میکینیکل انجینئر بن رہا ہے تو وہ کوشش اس بات کی کرتا ہے کہ میں انسانوں کی راحت کے لیے کوئی ایسی مشین ایجاد کروں یا مشین کو ایسا ریپیئر کروں کہ انسان کو اس سے راحت پہنچے. غرض یہ کہ کالج اور یونیورسٹیوں میں جتنے علوم پڑھائے جاتے ہیں, جن کو عصری علوم کہا جاتا ہے, وہ سارے کے سارے عصری علوم وہ ہیں جو پیدائش کی صبح سے لے کر وفات کی شام تک کام دیتے ہیں. لیکن جو دینی علوم ہیں وہ ہیں جو پیدائش سے لے کر وفات تک اور وفات سے لے کر ابد الآباد تک ہمیشہ ہمیشہ انسان کو راحت پہنچاتے ہیں. عصری تعلیم کا اگر شجرہ نسب معلوم کریں تو زیادہ زیادہ لندن اور امریکہ پہ جا کے اینڈ ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. لیکن دینی تعلیم کا شجرہ نسب اگر معلوم کریں کہ دینی تعلیم کہاں سے شروع ہوئی, تو اس کا شجرہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جا کے پہنچتا ہے. اسی سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کتنا فضیلت والا بنایا ہے. تو ایم ایس وہ ادارہ ہے جس میں اللہ رب العزت امت مسلمہ کے بچوں کو عصری تعلیم اور دینی تعلیم دونوں سے آراستہ فرماتے ہیں. اور دینی تعلیم کا ایک بنیادی جز قرآن پاک کی تحفیظ ہے, قرآن پاک کو محفوظ کرنا ہے. قرآن پاک میں اللہ پاک نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا, ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. بڑی ذمہ داری کے ساتھ, بڑی تاکید کے ساتھ, بڑے بھاری بھرکم انداز میں پیارے رب نے جی اس قرآن پاک کی آیت میں اللہ پاک نے قرآن پاک کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ساری تاکید در تاکید کے جملے ہیں اس کے اندر, اس آیت کے اندر. لہذا اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ ہم قرآن پاک کو مٹا دیں گے, قرآن پاک کے تعلیم اداروں کو ختم کر دیں گے, وہ بیوقوفوں کی دنیا میں رہتے ہوں گے. اس تعلیم جس تعلیم کی ذمہ داری اور جس قرآن پاک کی تعلیم کی حفاظت, جس کے الفاظ کی حفاظت کی ذمہ داری رب کائنات نے, خالق کائنات نے, پیارے اللہ نے لی ہو, اس کو کون مٹا سکتا ہے؟
मिटाने वाले मिट तो सकते हैं लेकिन कुरान पाक को कभी मिटा नहीं सकते। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहुल हाफिज़ून, हमने कुरान पाक को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। लेकिन ये प्लेनेट, ये अर्थ, जिस सरजमीन पर हम जन्म लिए हैं, जिस सरजमीन पर हम पैदा हुए हैं, अल्लाह ताला ने इस प्लेनेट पर और इस अर्थ पर अल्लाह ताला ने कुछ निज़ाम इस तरह का बनाया है कि यहाँ हर चीज़ किसी ना किसी सबब के साथ जुड़ी हुई है। मतलब मुझे गर्मी लग रही है, हवा चाहिए, तो हवा के लिए अल्लाह पाक ने फैन को सबब बना दिया। मेरी आवाज़ को मुझे दूर तक पहुँचाना ही, लेकिन मैं कमज़ोर इंसान हूँ, मेरी आवाज़ दूर तक नहीं पहुँच सकती, तो अल्लाह पाक ने आवाज़ को जी बुलंद करने के लिए इस माइक को सबब के तौर पर कबूल कर लिया। गर्ज ये रोशनी के लिए अल्लाह पाक ने कुमकुमों को सबब के तौर पर कबूल किया। गर्ज ये कि दुनिया दारुल असबाब है, यहाँ अगर फल चाहिए तो फल के लिए अल्लाह ने दरख्त को सबब बनाया। औलाद चाहिए तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात को, बाहमी जायज़ ताल्लुकात को अल्लाह पाक ने सबब के तौर पर कबूल फरमाया। हमें गल्ला चाहिए तो ज़मीन को जोतने और बोने और उसमें सीड और बीज डालने को अल्लाह ताला ने सबब बना दिया, और इस तरह से अल्लाह पाक ने ज़मीन से हमें गल्ला अता फरमाया। ये दुनिया दारुल असबाब है, इस दारुल असबाब में कुरान पाक को अल्लाह पाक ने नाजिल किया, इस दुनिया में भेजा और इसमें फरमाया हमने कुरान पाक को नाजिल किया, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इस दारुल असबाब में कैसे हिफाजत होती है? असल हिफाजत करने वाले तो रब हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने हुफ्फाज़ किराम के सीनों को कबूल किया कुरान पाक की हिफाजत के लिए। तो काबिल मुबारकबाद है ये बच्चे कि जो अल्लाह ताला के इस वादे को पूरा करने के लिए सबब के तौर पर अल्लाह पाक ने मुंतखब किया जिनको। ये मासूम बच्चे जो हमारे सामने 114 की तादाद में बच्चे और बच्चियों की शक्ल में बैठे हुए हैं, ये मासूम बच्चे ये माँ बाप की औलाद तो हैं ही, इसके साथ साथ ये अल्लाह का इंतखाब हैं, ये अल्लाह के सिलेक्टेड बच्चे हैं, बंदे हैं। अल्लाह पाक ने इनको पसंद किया, इस शहर हैदराबाद के अंदर इनसे ज़्यादा खूबसूरत, इनसे ज़्यादा ज़हीन, इनसे ज़्यादा समझदार, इनसे ज़्यादा मालदारों के बच्चे दुनिया में भरे पड़े हैं, शहर में भरे पड़े हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने हर एक का इंतखाब नहीं किया, ये सिलेक्टेड हैं, ये मुंतखब हैं, अल्लाह पाक ने इनका इंतखाब किया। काबिल मुबारकबाद हैं वो माँ बाप जिनकी गोदों में ये बच्चे जन्म लिए, जिनकी गोदों में ये बच्चे पले और पलकर आज इस उम्र को पहुँचे कि इन्होंने 30 पारे कुरान पाक के सीनों में महफूज कर लिए। ये बच्चे अगरचे आज ये मासूम से बच्चे बैठे हुए हैं, लेकिन सातों आसमान सातों ज़मीन से भारी भरकम कलाम इलाही अल्लाह पाक ने इनके सीनों में महफूज किया है। अल्लाह पाक ने अगरचे इन बच्चों की जेब में इनकी तलाशी लो, इनकी जेब में शायद फूटी कौड़ी ना निकले, आज अगर इनकी जेब में कुछ नहीं है, लेकिन इनके सीनों में वो दौलत है जो बादशाहों के खजानों में नहीं है। ये शूट वाले, ये बूट वाले, ये चमक दमक गाड़ियों में सफ़र करने वाले, ये बड़े बड़े विले वाले, ये बड़ी बड़ी बंगलों में रहने वाले, जी मेरे प्यारे बच्चों, इनको देख के राल मत टपकाना, ये सब के सब आपकी दुआओं के मोहताज हैं। इनके बिजनेसों में वहाँ तक चमक दमक नहीं आ सकती जब तक कि आपकी दुआएं शामिल हाल ना हो। इन्हें रिस्क मिलता है, इनको अल्लाह पाक खुशियाँ देते हैं तुम्हारे तुफेल। अगर से आज आपके जेब में फूटी कौड़ी नहीं है, लेकिन नेमतों के दस्तरखान तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। जिस गाड़ी में बैठोगे वो गाड़ी शायरुल्ला बन जाएगी। हाफिज़ साहब इस गाड़ी में बैठे थे, इसी सीट पर बैठे थे जिस पर आप बैठे हैं, लोग इस तरह से इशारे कर करके बताएंगे हाफिज़ साहब इस गाड़ी में बैठे थे, इसी सीट पर बैठे थे जिस पर आप बैठे हैं, अब मेरा इस गाड़ी को निकालने को दिल नहीं कर रहा। क्यों? इसलिए कि हाफिज़ साहब के साथ निस्बत जुड़ गई। जिस घर में जाओगे, जब मकाम पाओगे, जिस घर में जाओगे, जिस कुर्सी पे, जिस चारपाई पे बैठोगे, वो निशानी बन जाएगी, इस कुर्सी पे हाफिज़ साहब बैठे थे, इस तकिए से सहारा हाफिज़ साहब ने लगाया था, यही बेडशीट उस वक्त हमने बिछाई थी जब हाफिज़ साहब बैठे थे। हर चीज़ आपके साथ मंसूब होगी और वो बाकीमत हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि अल्लाह पाक ने आपको कुरान पाक आपके सीने में महफूज करके आपको कीमती बनाया है। इस मौके पर मैं एक मिसाल दिया करता हूँ, सुने और दिल के कानों से सुने। फ़र्ज़ करें एक आदमी लेबर वर्क करता है, किसी कंपनी में जॉब करता है, भरी जवानी से उस कंपनी को उसने ज्वाइन किया और बूढ़ा हो गया, सफ़ेद दाढ़ी हो गई, वफादार, वक्त से पहले जाता है, वक्त के बाद निकलता है। तो कंपनी के जो मालिक है बूढ़ा अपने जवान बेटे को कहता है, बेटा ये हमारा सबसे पुराना वर्कर है,
ये काली दाढ़ी लेकर आया था, सफ़ेद हो चुकी, ये सीधी कमर सीधी छाती लेकर आया था, आज ये झुक चुका और हमारे यहाँ काम कर रहा है। बेटा इसकी कदर करना, इसको इसके दिल को ठेस मत पहुँचाना, इसके ऊपर कामों का ज़्यादा बर्डन ना डालना। तो बेटा कहता, अब्बा जगह आपके इसके बारे में ऐसे जज्बात हैं तो हम इसको कोई इनाम देना चाहते हैं। लिहाजा एक छोटा सा फंक्शन किया ऑफिस में, उनको बुलाया और 1,00,000 रुपए का चेक लिखकर उनको दिया। वो बंदा बेचारा साइकिल चला के रोजाना फैक्ट्री में आता है, अब 1,00,000 रुपए का चेक यकमुश्त उसने कभी देखा नहीं था, बड़ा खुश हुआ। आज दोपहर का खाना भी उसको अच्छा नहीं लगा, साइकिल चला के तेज तेज कदमों से घर पर पहुँचा और बीवी को कहा कि देखो मुझे अल्लाह पाक ने 1,00,000 रुपए का चेक हदिए में दिया है, कंपनी ने मुझे गिफ्ट दिया है, कल मैं इसको बैंक में सबमिट करूँगा, परसों इसको कैश कराऊँगा और अल्लाह ताला से मैंने बहुत सारी दुआएं मांग रखी हैं, अल्लाह पाक इससे पूरी करवाएंगे। और बीवी से कहता है जरा उसको संभाल के रखो। वो उस चेक को एक एनवलप पर रखती है जिसकी कीमत मुश्किल से रुपया होती, फिर उसको अपने शोल्डर बैग में हैंड पर्स में रखती है जिसकी कीमत 200-300 रुपये होती है, फिर उसको अलमारी में रखती है और ताला लगा के चाबी दिलोजान से उसकी हिफाजत करती है। तो असल हिफाजत तो वो किसकी कर रही है? 1,00,000 रुपए के चेक की। लेकिन 1,00,000 रुपए के चेक के साथ साथ 1 रुपये के एनवलप की भी हिफाजत हो रही है, किसके तुफैल? 1,00,000 रुपए के चेक के तुफैल। 200-300 रुपए के हैंड पर्स की भी हिफाजत हो रही है उस चेक के तुफैल। तो असल हिफाजत तो करना है चेक की, लेकिन उनके साथ साथ कई चीज़ों की हिफाजत हो रही है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने कुरान पाक को नाजिल किया, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो असल तो कुरान पाक की अल्लाह हिफाजत फरमाते हैं, लेकिन ये कुरान पाक जिस हाफिज़ के सीने में होता है अल्लाह पाक उसके जिस्म की भी हिफाजत करते हैं इस कुरान पाक के तुफैल। वो जिस्म जिस खानदान का फ़र्द होता है, जिस घर का फ़र्द होता है, अल्लाह उस घर की भी हिफाजत करते हैं इस कुरान पाक के तुफैल। अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी इज्जतों की हिफाजत हो, हमारी इज्जतों की हिफाजत हो, हमारे घर की और ख़ानदान की हिफाजत हो, हमें चाहिए कि कुरान पाक की हिफाजत के निज़ाम के साथ हम अपने आप को वाबस्ता कर दें। जहां अल्लाह पाक कुरान पाक की हिफाजत करेंगे वहीं हाफिज़ कुरान की भी करेंगे और हाफिज़ कुरान के माँ बाप की भी करेंगे। तो कितनी बड़ी गारंटी अल्लाह पाक ने ली है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून। आज ये बच्चे हमारी नज़रों के सामने बैठे हैं जी, एक जलसा क़यामत के दिन मैदान महशर में होगा। जिस तरह से आज जी इनको बाइज्जत तरीके से स्टेज पर बिठाया गया है और बच्चियों की ताजपोशी होगी पर्दे के पीछे, उनकी मालिमाओं की मौजूदगी में, उनकी वालिदैन की मौजूदगी में, उनकी नानी दादी की मौजूदगी में मैदान महशर में एक जलसा होगा जहाँ इनके वालिदैन की ताजपोशी की जाएगी। कैसा मंजर होगा, कैसा मंजर होगा! काबिल मुबारकबाद हैं वो माँ बाप जिनके ये बच्चे हैं कि जिन्होंने दुआएं की इन बच्चों के लिए। कई मरतबा बच्चे हिम्मत हारे होंगे, कई मरतबा नफ्स व शैतान ने इनको बहकाया होगा, कई मरतबा रो के माँ बाप के सामने खड़े होंगे, प्लीज़ मम्मा मुझे हाफिज़ मत बनाओ, मैं नहीं हो सकता, मेरे लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन माँ ने उसी वक्त सदे में सर रख कर अल्लाह के सामने गिड़गड़ाई होंगी और रोई होंगी, मेरे प्यारे अल्लाह मेरा बच्चा हिम्मत हार रहा है, आप उसको हिम्मत दीजिए। इन बच्चों के पीछे माँ बाप के आंसू कार फरमाएँ, इन बच्चों का टूटा हुआ दिल कार फरमाएँ, असातिज़ा की मोहब्बतें और शफ़क़तें कार फरमाएँ, और न जाने किन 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 ने इनके लिए दुआएं की हैं और किन किन मकामात पर की हैं। आज ये मासूम बच्चे, ये 2-2, 3-3, 4-4 फीट के बच्चे जो मासूम यहाँ बैठे हुए हैं, ये सिर्फ छोटा सा वजूद नहीं है बल्कि इनके पीछे न जाने कितनी एनर्जी लगी है, न जाने कितनी रूहानियत इनके पीछे सर्फ हुई है। अल्लाह पाक इन बच्चों को ज़ाय होने से बचा ले। मेरे प्यारे बच्चों, इस वक्त मैं आपको खिताब करके कहता हूँ, सातों ज़मीन और सातों आसमान से भारी भरकम कलाम इलाही सीने में रखकर गुनाहों वाली गलियों में घूमते मत फिरना, मासियत करते मत फिरना, मासियत करते मत फिरना, दुनिया वालों की बहारों को देख कर राल मत टपकाना। अल्लाह पाक ने वो दौलत दी है आपको जो बादशाहों के ख़जानों में नहीं, जो बादशाहों के ख़जानों में नहीं। और खुश हो जाइए, क़यामत के दिन जब लिस्ट लगेगी हुफ्फाज़ किराम की कि कौन कौन हाफिज़ कुरान हैं, तो सबसे पहले उस लिस्ट में मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम होगा और उसी लिस्ट में आप होंगे। क़यामत के दिन अगर अल्लाह ने यह ऐलान फरमा दिया, एक लाइन में खड़े हो जाऊँ जिनके सीने में मेरा कुरान है, तो जिस लाइन में आप खड़े होंगे पहले नंबर पर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए नज़र आएंगे।
ये कितनी गहरी मुशाबहत है। और मेरे प्यारे बच्चों, एक और बात ज़रा तवज्जो करें इस पर, आज आपके सीने को और आपके दिल को महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के साथ एक गुना मुशाबहत हो गई है। तो उस सीने को अगर देखा जाए उसमें भी कुरान, और आपके सीनों को देखा जाए तो आपके सीने में भी कुरान, तो दोनों चीज़ों, दोनों सीनों के अंदर एक चीज़ कदर मुश्तरक है, और वह है कुरान पाक की दौलत। ये कोई मामूली दौलत नहीं है। प्यारे बच्चों, खुश हो जाओ, दुनिया की कोई दौलत आपको ना मिले, इतनी अजीम दौलत अल्लाह ने आपको दी है जो दुनिया के ख़जाने में नहीं है। जी अल्लाह ताला इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। प्यारे अल्लाह आपको इज्जतों के चार चांद लगाए, अल्लाह ताला आपकी किस्मतों को चार चांद अता फरमाए, अल्लाह ताला खुशी अता फरमाए और बरकत अता फरमाए। मेरे प्यारे बच्चों, मेहनत से पढ़ो, आगे बढ़ो, आप इंजीनियर बनो, आप डॉक्टर बनो, आप जो है प्राइम मिनिस्टर बनो, आप MP बनो, MLA बनो, कुछ भी बनो, लेकिन इस बात को मत भूलना आप हाफिज़ कुरान हो, आप हाफिज़ कुरान हो। अपने लबों को, जिन होठों से, जिन लबों से आप कुरान पाक की तिलावत करते हो, फरिश्ते उसको जी जोक दर जोक उसको चूमते हैं। किताबों में लिखा है हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम के अलावा कोई फरिश्ता कुरान पाक पढ़ने पर कादिर नहीं है, इसलिए कि इसके अनवारात इतने भारी भरकम हैं कि वो इसको नहीं संभाल पाते। तो अल्लाह ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को ये सलाहियत दी है कि वो कुरान पाक का तलफ़ुज़ करते थे। तो अब जब हाफिज़ कुरान कुरान पाक की तिलावत करता है तो फरिश्तों का जमघट्टा लगता है, और वो चूमते हैं हाफिज़ कुरान के लिप्स को और होठों को कि जिनसे वो अनवारात निकल रहे हैं। इसलिए इस मुँह को हराम ग़िज़ाओं से ख़राब मत करना, मुश्तबे ग़िज़ाओं से ख़राब मत करना, ऐसी वैसी चीज़ें खा के बदबूदार मत करना, गुटखा पान बीड़ी सिगरेट मत इस्तेमाल करना, इसलिए कि इस मुबारक मुंह से, इस मुबारक दहन से कुरान पाक का तलफ़ुज़ होता है, इस मुबारक मुंह से आपके कुरान पाक का तलफ़ुज़ होता है। इससे झूठ मत बोलना, जिस झूठ को सुनकर उसकी बदबू से फरिश्ते भागते हैं। जी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको, आपके वालिदैन और आपके रिश्तेदारों को आपको कदर की नज़र से देखने की तौफीक अता फरमाए, मुआशरे के लोगों को आपको कदर की नज़र से देखने की तौफीक अता फरमाए। और प्यारे बच्चों, शानदार लिबास पहना करो, अच्छे से रहा करो, अलोल झलोल मत रहना, इसलिए कि जो दौलत अल्लाह पाक ने आपको दी है उसका भी कोई सलीका है, उसका भी कोई करीना है, उसका भी कोई वक़ार है, समझे, उसका भी कोई वक़ार है। अब नज़ाफ़त निस्फ़ुल ईमान, अत्तहारत शत्रुल ईमान, और कमा क़ाल अलैहिस्सलाम, पाकी और सफाई सुथराई ये तो ईमान का हिस्सा है। लिहाजा वक़ार के साथ रहा करें, संजीदगी के साथ रहा करें, और डेली बेस पर कुरान पाक की तिलावत करें। देखो सूरह फातिहा के अंदर कभी किसी को मुतशाबा लगता है? सूरह फातिहा में किसी को भूल लगती है? क्यों नहीं लगती? कि रोज़ाना कुरान पाक की यह सूरत नमाज के अंदर पढ़ी जाती है, रोज़ाना हम इसको तिलावत करते हैं। जो दो हिस्सा कुरान पाक का डेली नमाज में पढ़ा जाता है बंदे को मुतशाबा नहीं लगता। लिहाजा पूरी कोशिश करें कि फजर से लेकर इशा तक इमाम के अलावा जो आप सुनन व नवाफिल अदा करें उसके साथ जो सूरत मिलाई जाती है ज़म्म सूरत, सूरह फातिहा के साथ आप कुरान पाक का नया नया हिस्सा उसमें शामिल करें। हिसाब बनाएं कि रोज़ाना मुझे एक पारा दो पारा नमाज के अंदर सूरह फातिहा के साथ जोड़ के तौर पर अदा करना है। तो इस तरह से अगर आप तिलावत करोगे तो इंशाल्लाह मजबूत हाफिज़ कुरान कहलाओगे। ये बातें याद रहेंगी, याद रहेंगी ना इंशाल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों, वो मेरी माँ बहनें जो पर्दे के पीछे बैठी हुई हैं, वो कदर करें इन बच्चों की, और जो दूसरे हैं जिनके बच्चे अब तक हाफिज़ नहीं बन सके, वो नियत करें कि हमें अपने बच्चों को भी हाफिज़ कुरान बनाना है। यही हाफिज़ कुरान कयामत के दिन आपको जन्नत में ले जाने का सबब बनेंगे। दुनिया में बच्चों को डॉक्टर बना दें, मास्टर बना दें, इंस्पेक्टर बना दें, कलेक्टर बना दें, चाहे जो कुछ बना दें, ये बच्चे आपको कयामत के दिन जन्नत दिलाने के ज़ामिन नहीं बन सकते, लेकिन हाफिज़ कुरान बच्चे जन्नत में पहुँचाने के आपके ज़ामिन बनेंगे। तो जो इतनी बड़ी डिग्री है, जो दुनिया में भी जिनकी दुआओं से हम कामयाब होंगे और आखिरत के मैदान महशर में भी हम कामयाब होंगे और अबदुल आबाद की जन्नत में अल्लाह पाक हमें दाखिल फरमाएंगे, तो जिस तालीम की बुनियाद पर हमें इतनी बड़ी गारंटी मिलती हो, उस गारंटी को हम क्यों मिस कर रहे हैं? हम उसकी अहमियत को क्यों नहीं समझ रहे? बच्चे को डॉक्टर बनाते हैं, सीना फख्र से बुलंद रखते हैं, हालांकि वो चंद सालों का जॉब है, बड़ी जवानी में काम देता है। जहां डॉक्टर बूढ़ा हुआ, जहां उसके हाथ पैर कांपने लगे, सुई वो नहीं लगा सकता, नब्ज़ वो नहीं देख सकता, कान उसके फेल हो गए, आँखों में चश्मा, आँखों में नंबर, कानों में नंबर, जी कुछ भी तो समझ में नहीं आता, लेकिन उसके ऊपर हम इतना फख्र करते हैं जो हमारा
मैं ये इनकार नहीं करता असली तालीम की, हर किस्म हिम्मत शिकनी नहीं करता। उम्मत में इस तरह के डॉक्टर, इस तरह के मास्टर, इस तरह काम करने वाले अफरादों का कहत है, बहुत ज़रूरी है। लेकिन दोस्तों, उसकी अहमियत के साथ साथ हम इसको भी तो समझें, इसको भी तो समझें। हम इन बच्चों को हाफिज़ कुरान के साथ साथ बेहतरीन डिग्री वाला बनाएं, ताकि ये दीन और दुनिया के दोनों के हामिल बने और हर मैदान में ये काम करने वाले बने। मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज्जत इन कही हुई और सुनी हुई बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर में ये कहता हूँ दोस्तों, हम अपने दिलों को पाक करें, हम अपने दिलों को साफ करें। जिस्म के अंदर जो अल्लाह पाक ने हमें दिल अता फरमाया है, अफसोस की बात है, ये दिल क्या हमने इसको पत्थर की सिल बना लिया है। हम इसके ऊपर मेहनत करें। शहर हैदराबाद का कोई मॉल ऐसा नहीं है जो जिस्म को राहत देने वाले सामान से भरा हुआ ना हो। पूरा शहर हैदराबाद, शहर हैदराबाद की गली कूचे जिस्म को राहत पहुंचाने वाले सामान से भरी पड़ी हैं। लेकिन जिस सामान से दिल को राहत पहुंचे, जिस सामान से दिल को इज्जत पहुंचे, जिस सामान से दिल को अल्लाह रब्बुल इज्जत मोहब्बत की नज़र से देखें, वो किसी एक दुकान पर भी दस्तियाब नहीं है। या यूँ कहिए कि दिल को बर्बाद करने वाला सामान दुनिया में भरा पड़ा है, दिल को आबाद करने वाला सामान कहीं नहीं मिलता। दिलों को आबाद करने की यही महफिलें होती हैं, जिनमें अल्लाह के कुछ नेक बंदे आते हैं, उनके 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 सामने बैठकर जब कुछ बातें सुनी जाती हैं, कई मरतबा कोई बात दिल पर ऐसी हिट कर जाती है, दिल को ऐसा मुतासर कर जाती है कि ज़िंदगी भर इंसान उसको याद रखता है और अपने दिल पर ले लेता है और ज़िंदगी बदलने का फ़ैसला हो जाता है। पड़ोसी मुल्क का वाकया है, एक नौजवान के पास एक चरसी आया जो चर्स पीता है, नशा करता है। चरसी ने उस नौजवान से कहा, भाई चर्स की तलब आई है, मुझे चर्स पीना है, मुझे कुछ पैसे दे दो। उसने कहा, देखो भाई खाना खिला सकता हूँ लेकिन गुनाह के लिए, चर्स पीने के लिए पैसे नहीं दे सकता। उसने कहा, ओ यार खिलाने की जिम्मेदारी तो किसी और ने ले रखी है, तू तो चर्स के पैसे दे दे। खिलाने की जिम्मेदारी तो किसी और ने ले रखी है, तू तो चर्स के पैसे दे दे। बड़ा अजीब समझदार आदमी था, जाहिर है अल्लाह पाक ने चर्स पीने की जिम्मेदारी तो नहीं ली, चर्स पिलाने की जिम्मेदारी तो नहीं ली, गुनाह कराने की जिम्मेदारी तो नहीं ली, खिलाने की अल्लाह ने जिम्मेदारी ली है। कब उसने इस अंदाज से कहा कि मैं मजबूर हो गया पैसे देने पर, चुनांचे मैंने जेब में से कुछ पैसे निकाले, उसको दे दिए। उसने फ़ौरन लिए और तेज़ तेज़ कदमों से चलना शुरू किया। कब मैं भी उसके पीछे पीछे हो लिया कि देखो ये जाता कहाँ है और करता क्या है। रास्ते में एक फंक्शन हॉल था, उसके दो हिस्से थे, बीच में से रोड निकल रहा था, एक मर्द थे, दूसरे में औरतें थीं। खाने का इंतज़ाम मर्द वालों हिस्से में था और औरतों के लिए सर्व किया जा रहा था, रोड के उस पार भेजा जा रहा था। ये शख्स गुजर रहा था, अल्लाह की शान एक आदमी लेडीज़ हिस्से में एक ट्रे के अंदर बिरयानी भर के लेके जा रहा था, उसको ठोकर लगी, सड़क के किनारे पे वो गिरा और सारी बिरयानी सड़क पे ढेर हो गई। उसने अपने कपड़े झाड़े, ट्रे को भी वहीं झाड़ा और वापस लेने के लिए गया। ये चर्सी वहीं बैठ गया और वो जो बिरयानी ऊपर का हिस्सा था ना, वो ऊपर ऊपर से खाना शुरू कर दिया। और खाते खाते जैसे उसने पीछे देखा तो वो शख्स खड़ा हुआ था जिसने चर्स के लिए उसको पैसे दिए थे। तो इस चर्सी ने अजीब बात कही उसको देख कर, कब वो खिलाता तो हमेशा बर्तन ही में है लेकिन आजकल ज़रा उससे अनबन चल रही है। वो खिलाता तो हमेशा बर्तन ही में है लेकिन आजकल उससे ज़रा अनबन चल रही है। और हाँ, वो करीम इतना है, वो करीम इतना है, गुस्सा चाहे जितना हो जाए भूखा कभी नहीं सुलाता। वो करीम इतना है, गुस्सा चाहे जितना हो जाए भूखा कभी नहीं सुलाता। मेरे प्यारे भाइयों, एक चर्सी का अल्लाह के ज़ात पर ऐसा यकीन था और हम गुनाहों से बचकर हटकट कर ज़िंदगी गुजारने वाले, हमारा ईमान, हमारा यकीन क्यों कमज़ोर हो गया? हमारा ईमान, हमारा यकीन क्यों कमज़ोर हो गया? दुनिया के अंदर बहुत जी लिया दोस्तों, बहुत खा लिया, बहुत पी लिया, कौन सी नेमत है जो नहीं खाई? वो कौन सी नेमत है जिसका इरादा किया पर अल्लाह पाक ने अता नहीं फरमाई? तकरीबन 80-90% सारी तमन्नाएं तो अल्लाह ने दुनिया में हमारी पूरी कर ही दी हैं, फिर हम आखिरत के लिए क्यों तैयारी नहीं करते? अल्लाह को राज़ी करने के लिए क्यों तैयारी नहीं करते? करने वाले तो कैसे कैसे काम करते हैं। एक खलीफा मुराद गुजरे हैं तुर्की के, खलीफा मुराद गुजरे हैं तुर्की के अंदर, वो रात को भेस बदल कर अपने खादिम के साथ विजिट करते थे
और देखते कि लोग किस हाल में रह रहे हैं। सड़क के किनारे देखा, अंधेरे में एक शख्स पड़ा हुआ है। नाक के करीब हाथ ले जाकर देखा, सांस गायब है। दिल को टटोला, पता चला हार्ट बीट भी बंद हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी हैं। दिल बैठ चुका है, वह इंतकाल यकीनी है, इंतकाल हो चुका। फ़ौरन कहा, अरे लोगों, आपकी बस्ती का कोई शख्स मरा हुआ पड़ा है, ज़रा देखो, पहचानो, आइडेंटिफाई करो, कौन है। लोगों ने उसको देखा, कहा, जाने दो जनाब, अपना काम करो, तो अपने रास्ते पे चलो। ये तो शबाब और शराब पीने वाला आदमी था, शराब और शबाब के काम करने वाला था। कहा, कुछ भी हो, इंतकाल हो चुका है, अब इसको इसके फरीजे अदा करने के लिए आखिरी इसके मंजिल तक पहुंचाने का हमारा काम हमारे ज़िम्मे है। अगर गुनहगार था तो क्या हुआ, अभी वफात पा चुका है, और आखिरत का मामला तो अल्लाह बेहतर जानते हैं। खैर, लोगों ने हेल्प की, हाथ पैर पकड़े, खलीफा मुराद ने भी हेल्प की और उसके दरवाजे तक पहुंचा दिया। सारे लोग छोड़ के चले गए, खलीफा मुराद खड़े रहे। बीवी आई, खूब रोई, फूट फूट के रोई, वो खड़े खड़े पूरा मंजर देखते रहे। आखिर में उस बीवी ने अजीब बात कही, ए मेरे नेकबख्त शोहर, क़यामत के दिन मैदान महशर में मैं गवाही दूंगी कि मेरा शोहर अल्लाह का वली था। सुल्तान मुराद हैरान हुआ कि लोगों ने तो इसके बारे में ये कहा कि ये शराबी और शबाबी था, और बीवी जो घर की भेदी होती है और सबसे बड़ा विटनेस होती है, शोहर के अखलाक पर गवाह होती है, वो कह रही है कि ये अल्लाह का वली था, मैं क़यामत के दिन गवाही दूंगी। सुल्तान मुराद को वो जानती नहीं थी। सुल्तान मुराद ने पूछा, बहन ये तो बताओ कि आखिर कौन सी वो नेकी थी जिसकी वजह से तुम कह रही हो कि ये अल्लाह का वली था, लोगों की राय तो इनके बारे में कुछ और मैंने सुनी है। उस औरत ने कहा, हम लोग दरमियानी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं। मेरे शोहर सुबह को काम पे जाते थे, शाम को दो पैसे कमा के लाते थे। कई मरतबा उनकी दिहाड़ी ज़्यादा होती थी तो दो पैसे ज़्यादा कमा लेते थे, तो वो उस घर जाते जहाँ शराब बिकती है और शराब बोतल में ख़रीद कर लाते, और घर पर आकर मोरी में और नाली में उसको बहाते और कहते, प्यारे अल्लाह गवाह रहना, इस शराब को आज न जाने कितने मुँह तक जाने से मैंने महफूज कर दिया। मैंने इस शराब को आज उम्मत के अफराद तक, उनके मुंह तक इनको इसको जाने नहीं दिया, उनके मुंह तक जाने से इसको बचा लिया, इसको मैंने नाली में बहा दिया। अल्लाह मेरे इस अमल को कबूल कर लीजिए। और कई मरतबा कुछ ज़्यादा पैसे कमा के लाता तो उस घर पे जाता है जहाँ वेशियाँ रहती हैं, जो जिस्म फरोश होती हैं, गुनाह कराती हैं पैसे लेकर, उसके पास जाता और कहता, आज शब का क्या लोगी। वो कहती, इतने कि ये लो पैसे और जाओ अंदर घर में। और बाहर से शंकर लगाते, कुंडे लगाते, वही मुसल्ला चादर बिछाकर अल्लाह के सामने खड़े हो जाते, तहज्जुद तक नमाज पढ़ते, और आखिरी पहर, रात के आखिरी पहर कहते, मेरे प्यारे अल्लाह, इस दरवाजे पर आज न जाने कितने कदमों के आने से मैंने उसको बचा लिया है, अल्लाह मेरे इस अमल को कबूल कर लीजिए। इस बुनियाद पर मैं कहती हूँ मेरा शोहर अल्लाह का वली था। मेरे भाइयों, हर शराब खाने की तरफ जाने वाला शराबी नहीं हुआ करता, और कई मरतबा हर मस्जिद की तरफ जाने वाला नमाजी नहीं हुआ करता। हम जज बन के ज़िंदगी न गुजारें, हम जज बन के दुनिया में फर्द न बने, जज बन के ज़िंदगी न गुजारें। दिलों का भेद तो अल्लाह जानता है, हम अपने दिलों को साफ़ करें, हम अपने दिलों को पाक करें, हमारी ज़ुबान पाक, हमारा दिल साफ, हमारी निगाहें पाक, हमारे कान साफ, हमारा जिस्म का एक एक उज्व गुनाहों से महफूज, हम ऐसी ज़िंदगी गुजारें। दोस्तों, बहुत खा लिया, बहुत पी लिया, बहुत फिर लिए, नज़रें उठा के चलने की लज्जत तो बहुत ली, नज़रें झुका के चलने की लज्जत भी लो, हंसने की लज्जत तो बहुत ली, रोने की लज्जत भी सीखो, सोने की लज्जत तो बहुत ली, अल्लाह की मोहब्बत में जागने की लज्जत भी लो। वो लोग, वो अफराद जिनके गरम गरम आंसू और सर्द सर्द आहें इस उम्मत के लिए हुआ करती थी, एक एक करके दुनिया को छोड़ गया, अब हम बाकी हैं, हम उनकी जगह लें और अल्लाह से कहें, मेरे प्यारे अल्लाह हमें वलियों का सरदार बना दीजिए, अल्लाह हमें वलियों का सरदार बना दीजिए, अल्लाह हमें नेकोकार बना दीजिए। अल्लाह जी, ज़िंदगी का कीमती वक्त ऐसी गफलतों में गुजर गया, नहीं पता ज़िंदगी की शाम किस गली में होगी और किस हाल में होगी। मेरे प्यारे अल्लाह, कलमा तय्यबा नसीब फरमाइए और अखलाक को पाक और साफ़ कर दीजिए। मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला MS के ज़िम्मेदारान को, कार्यकर्ता और जितने काम करने वाले अफराद हैं, अराकीन हैं, अल्लाह ताला सबकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, अल्लाह ताला उनको अच्छे अच्छे मंसूबे सुझाए, उम्मत को नफ़ा बख्श ऐसे ऐसे प्रोग्राम उनके जहन में अल्लाह पाक डालें जो उम्मत के लिए नफ़ा पहुँचाएँ। इसी तरह अल्लाह पाक इन बच्चों को कबूल फरमाएँ, माँ बाप के लिए इनको ज़खीरा आखिरत बना के कबूल फरमाएँ, असातिज़ा की मेहनतों को कबूल फरमाएँ, माँ बाप की कुर्बानियों को कबूल फरमाएँ, और इस पूरी महफिल के अंदर जितने अफराद
इस मंजर को देख रहे हैं, इन बातों को सुन रहे हैं और इस कुरान पाक की इख्तितामी दुआ में शिरकत के लिए आए हैं। इसलिए कि कुरान पाक के इख्तिताम पर जो दुआ की जाती है उसमें 70,000 फरिश्ते आमीन कहते हैं। ये कितना मुबारक मौका है। लिहाजा दिल के अंदर जितनी तमन्नाएँ हैं एक लम्हे के लिए सबको सोच लें और सोच लें, प्यारे अल्लाह जितनी दुआएँ आज तक हमने मांगी हैं आपसे, ये अल्लाह आज की इस महफिल में उनको कबूल फरमा लीजिए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।